हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। आप सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल घंटी बजा। इस चैनल पे साइकिल बाइक से रिलेटेड हर तरह की जानकारी, रिपेयरिंग जानकारी दी जाती है। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ट्यूबलेस पंचर रिपेयरिंग किट। आज हम बंसल टूल्स गोल्ड को रिपेयरिंग टूल किट को ख़रीद के लेके आए हैं। देखिए दोस्तों, आपको दिखाता हूँ मैं। लेकिन दोस्तों, दिखाने से पहले एक मेरी रिक्वेस्ट है, आप मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल घंटी को भी प्रेस करें, जिससे दोस्तों आने वाली वीडियो मेरी सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। चलिए दोस्तों, आपको मैं दिखाता हूं ट्यूबलेस पंचर रिपेयरिंग किट अनबॉक्सिंग। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको इसमें इस तरीके का स्टील बॉडी में काफ़ी हैवी ड्यूटी ये 1 नंबर का सूजा है। देखिए दोस्तों, इसका कुछ डिज़ाइन इस तरीके से होता है। इसमें आप बत्ती फंसाते हैं और देखिए दोस्तों, इसकी मजबूती कितनी है और काफ़ी वेट में भी है दोस्तों। ये देखिए, नंबर 1 ये है दोस्तों। देखिए, मैं आपको और दिखाता हूँ। ये नोकदार सूजा है, जो छेद करने के लिए, टायर में छेद करने के लिए होता है। देखिए दोस्तों, एक ये है। देखिए दोस्तों, एक इसमें 5 बत्तियां निकली हैं, पिंचर बत्ती कहते हैं इसे। ये देखिए दोस्तों, और दिखाता हूँ दोस्तों इसमें आपको मैं। देखिए दोस्तों, इसमें एक जो है ब्लेड है दोस्तों, जो बत्ती कटर काम आता है। एक इसमें इसकी एलन की सेट है। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही हैवी ड्यूटी है। अगर ये आपको परचेज करके लाना है तो दोस्तों ये लगभग 250-300 रुपये के आसपास मिल जाता है। इसे एक बार परचेज करने के बाद काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं दोस्तों। ये बहुत ही मजबूत हैं। इससे आप घर पे बैठे ट्यूबलेस पंचर लगा सकते हैं, बहुत ही कम खर्चे में। देखिए दोस्तों, ये इसका एलन की है। इस एलन की से आप इसको, अगर ये ढीला हो जाए तो आप इसको टाइट कर सकते हैं। ये दोनों में यही एक ही यूज होती है। ये इसमें 5 बत्तियां मिलती हैं, जिससे कि आप 5 पंचर से लगा सकते हैं। बाइक का भी पंचर लगा सकते हैं और आप इसमें कार का भी पंचर लगा सकते हैं। जिसमें भी ट्यूब नहीं है उसका आप पंचर लगा सकते हैं इस टूल किट की मदद से। ये देखिए दोस्तों, आपको मैंने ट्यूबलेस पंचर लगाने के औजार आपको बताए हैं। ये आपके पास ज़रूरी होने चाहिए। ये 2 तरीके के सूजे होते हैं। इसमें एक नोकदार होता है और एक बत्ती के लिए होता है। इसमें बत्ती फंसा के पंचर को रोकने के लिए होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है दोस्तों तो एक लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।